أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الزخرف، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. وقال تبارك وتعالى كما ورد في سورة الواقعة، فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. وقال عز وجل كما ورد في آخر سورة الفجر، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. تعارف قرآن کے ضمن میں سب سے پہلی بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ کہ قرآن مجید کے بارے میں ہمارا اجمالی عقیدہ کیا ہے. یہ تین جملوں پر مشتمل ہو سکتا ہے. ہمارے نزدیک قرآن اللہ کا کلام جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، اور تیسرے یہ کہ یہ مکمل محفوظ شکل میں موجود ہے، بنو عل، اس میں نہ کوئی تحریف ہوئی ہے نہ کوئی تبدیلی ہوئی ہے. یہ کم سے کم تین اجزاء ہیں ہمارے عقیدے کے قرآن مجید کے بارے. لیکن اب اس کی کچھ علمی توضیحات. سب سے پہلے یہ کہ کلام ہونا، اس کا اللہ کا کلام ہونا، اس لیے کہ آپ کے علم میں ہے کہ تورات جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھی وہ لکھی ہوئی شکل میں پتھر کی تختیوں پر لکھی ہوئی صورت میں دی گئی تھی، اور قرآن مجید کی تنزیل جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوئی ہے وہ ایک مختلف صورت میں ہوئی. اس کو قرآن مجید خود اللہ کا کلام قرار دیتا ہے. چنانچہ سورہ توبہ کی آیت ہے، آیت نمبر 6، وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ. جب ہجرت کے 9 سال آخری وارننگ دی گئی تھی مشرکین عرب کو،
जब सिर्फ तुम्हें चंद महीने की मोहलत दी जा रही है, इस दौरान में आखिरी फैसला कर लो, इस्लाम कबूल करना है या नहीं। इसलिए कि इसके बाद मुशरिकीन अरब के लिए कोई रियायत नहीं होगी, जो लोग इस्लाम कबूल नहीं करेंगे उन्हें तहे तेह कर दिया जाएगा। फैजन सलक अशहरुल हुरुम फक्तुल मुशरिकीन हैसु वजदतुमूहुम, जब यह मोहलत खत्म हो जाए तो इन मुशरिकीन का कत्लेआम करो। इसकी वजाहत फिर जब सूरह तौबा हम पढ़ेंगे तो उस वक्त होगी। इस वक्त यकीनन ज़हन में कुछ इश्कालात आएंगे, लेकिन इस वक्त इस ज़मन में तफसीली बहस का मौका नहीं। अब इसमें एक इस्तिस्ना रखा गया कि एक मुशरिक है, वो चाहता है कि इतना बड़ा चैलेंज जो हमें दे दिया गया तो हमें मौका दिया जाए कि हम आए आपके पास बैठें, कुछ दिन रहें, अल्लाह का कलाम सुने, आप क्या बात मनवाना चाहते हैं, उसके लिए क्या दलाइल हैं, उसको अच्छी तरह समझें, इसका हमें मौका होना चाहिए। इसके लिए यह आयत नाज़िल हुई कि वइन अहदुम मिनल मुशरिकीन इस्तजारका, ऐ नबी अगर इन मुशरिकीन में से कोई शख्स आपसे पनाह तलब करे, फाजिर उसे पनाह दीजिए, हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह, यहां तक कि वो अल्लाह का कलाम सुन ले, सुम्मा अबलिहु मा मना, फिर ये भी नहीं कि उसी वक्त उसे कहा जाए कि तुम मानते हो या नहीं मानते, नहीं, फिर उसे उसके अमन के मकाम पर पहुंचा दो। ये जो आयत है इसमें लफ्ज क्लियर आ गया कि कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है। लेकिन अब इसी तिल के ओट में पहाड़ वाला मसला है, टिप ऑफ आइसबर्ग, उसके नीचे वो कितना बड़ा तौदा होता है। कलाम जो है अल्लाह ताला की सिफत है, और ये बड़ा मसला गहरा है और इल्मे कलाम का एक बड़ा पेचीदा मसला है कि ज़ाते बारी ताला और उसकी सिफात के माबैन क्या रब को ताल्लुक है। आया सिफात ज़ात का जुज़ है, जुज़े लाजनफक है, हिस्सा है, या कुछ ज़ाइद बर ज़ात है, जिसको अल्लामा इकबाल ने एक जगह कहा है सिफात ज़ात हक, हक से जुदा या ऐन ज़ात। ये हमारे इल्मे कलाम का एक बड़ा पेचीदा मसला है। लेकिन ये कि इसमें मुतकल्लिमीन का जो तकरीबन इजमाई फैसला है वो दो लफ्जों में आता, ला ऐन वला ग़ैन, अल्लाह की सिफात ना तो उसकी ज़ात का ऐन है ना उसकी ज़ात से गैर है। बहुत पेचीदा शक्ल है, और ये भी इस वक्त का मेरा मौजू नहीं है, मैं सिर्फ किसी और मौजू के लिए सिर्फ हवाले दे रहा हूं। बहरहाल कुरान मजीद का जो ताल्लुक है ज़ात बारी ताला के साथ वो इस मसले से बखूबी वाज़ेह हो जाता है कि ठीक है, ये अल्लाह ताला की सिफत है, और सिफत को हम ये नहीं कह सकते कि वो ज़ात बारी ताला से जुदा है, ये भी नहीं कह सकते कि उसकी ज़ात का जुज़ ला यन्फक है। कुछ इसी तरह का ताल्लुक है कुरान मजीद का ज़ात बारी ताला के साथ, लेकिन ये मसला कुरान मजीद में खुद बयान हुआ, और सूरह हश्र की आयत में तो ये फरमाया गया, अल्लाह ताला ने अपने इस कलाम की अजमत को यूं बयान किया, वो अजमत कमा हिया, जैसे कि वो फिलवाते है, और जिसका कि गोया के पूरा इदराक हमारे लिए अपनी बहुत सी महदूदियतों की वजह से मुमकिन नहीं है। लेकिन एक तमसील के पैराए में समझाया, लौ अंजलना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरायतहू खाशियन मुतसव्विन मिन खशयतिल्लाह वतिल्कल अम्सालु नज़रिबुहा लिन्नास लअल्लहुम यतफक्करून, अगर हमने इस कुरान को किसी पहाड़ पर उतार दिया होता तो तुम देखते कि वो दब जाता और फट जाता अल्लाह के खौफ से। और ये मिसालें हैं जो हम लोगों के लिए बयान करते हैं ताकि वो गौर करें, तदब्बुर करें, समझें। माला युद्ध को कुल्लू ला युद्ध को कुल्लू, अगरचे तमाम कमाल अजमत के कुरान का फहम उनके लिए मुमकिन नहीं है, लेकिन किसी दर्जे में तो कुछ इनकास उसका हो जाए, कुछ अंदाजा हो जाए, इंसान अपनी जहनी सतह के एतबार से उसकी मुनासबत से किसी दर्जे में अजमत कुरान का अंदाजा कर ले, तो अल्लाह ताला के इन अल्फाज को सामने रखे لو انزلنا هذا القران على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله,
अब इस आयत को समझने के लिए सूरह आराफ की आयत नंबर 143 को समझना होगा। उसी उसूल के तहत के अल कुरान युफस्सिर बाज़हु बाज़ा, कुरान का एक हिस्सा दूसरे हिस्से की तशरीह करता है। वहां यह वाकया बयान हुआ है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने कोहे तूर पर तलब फरमाया 30 रातों के लिए, जिसमें बाद में 10 का इजाफा करके वो एक 40 रात का एक कोर्स बना दिन रात, उस मौके पर जो मुखातबा इलाही मुकालमा इलाही से मुशर्रफ हुए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, तो उनकी आतिश शौक भड़की और उन्होंने बड़ी जुरत करके ये दरख्वास्त कर दी, रब अरनी अंजुर इलैक, परवरदिगार मुझे अपना दीदार भी अता फरमा, मुझे मौका इनायत फरमा, मैं तुझे देख सकूं। उनकी वो आतिश शौक का मसला है, लेकिन जवाब क्या मिला, लम तरानी, मुझे हरगिज़ नहीं देख सकते, वलाकिन इन्नी लजबल फइस्तक़र्रा मकानन फसौफ़ तरानी, लेकिन जाहिर बात है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बात समझाने के लिए कुछ मुशाहदा भी कराना था। फरमाया तुम मुझे नहीं देख सकते, अलबत्ता उस सामने के पहाड़ पर निगाह जमाओ, हम उस पर अपनी एक तजल्ली डालेंगे। ये अगली अल्फाज के अंदर वजाहत है, मैं यहां पहले से बयान कर रहा हूं समझाने के लिए। अगर वो पहाड़ हमारी उस तजल्ली को, तजल्ली किसे कहते हैं, जिला रोशनी, तो अल्लाह ताला की तरफ से कोई खास उसके नूर का जब परताव होता है किसी शय पर, तो वो उसकी तजल्ली है। हम अपनी तजल्ली इस पहाड़ पर डालेंगे, अगर वो उसको झेल जाए, अपनी जगह खड़ा रह जाए, तो तुम समझना कि शायद तुम भी हमें देख सको। फलम्मा तजल्ला रब्बहु लिल्जबल, अब यहां वो लफ्ज आ गया, जब अल्लाह ने तजल्ली अपनी पहाड़ पर डाली, जालहु दक्कम वखर मूसा सायका, वो पहाड़ होगा रेजा हो गया और हजरत मूसा बेहोश होकर गिर गए। अब ये बेहोश होकर गिर जाना, जबकि वो तजल्ली बराह रास्त भी नहीं है, बिल वास्ता है, मुशाहिदा जो कर रहे हैं हजरत मूसा वो बिल वास्ता है, तजल्ली पहाड़ पर है, लेकिन ये कि उसका भी बिल वास्ता उसका जो हुआ है, उसकी जो तासीर हुई हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर कि वो उसकी ताब न ला सके और बेहोश होकर गिर गए। यहां से ये बात समझ में आती है कि ये तजल्ली ये ज़ात बारी तआला थी जिसने कोहे तूर को जलाकर भस्म कर दिया या टुकड़े टुकड़े कर दिया, रेजा रेजा कर दिया। अब ज़ात इलाही के साथ जो ताल्लुक है कलाम इलाही का, और ये सिफत जो ला एम वला गैर के दर्जे में है ज़ात के साथ, तो वही तासीर इस कलाम इलाही की है। इस हकीकत को इस दौर में मैं अपने मुताले की महदूदियत का इतराफ करते हुए अर्ज कर रहा हूं कि मेरे नजदीक जिस कदर पुरशिकोह अंदाज में अल्लामा इकबाल ने बयान किया है, इसी कैफियत को वो शायद उसकी कोई मिसाल ना मिल सके। फलाश वोयम आंच दर्जिन मुजमरस्त, ये किताबें नहीं चीजें दीगरस्त, मैं साफ ही कह देता हूं जो मेरे दिल में छुपी हुई बात है। फलाश वोयम आंच दर्जिन मुजमरस्त, ये किताबें नहीं, इस कुरान को किताब ना समझना, ये कुछ और शय है, चीजें दीगरस्त। अब वो चीजें दीगर क्या है, वही जो मैंने अर्ज किया, ज़ात बारी ताला और कलाम का सिफत बारी ताला होना, उसके बिना पर जो मुनासबत है, जो कुर्ब है, जो मुशाबहत है, मिसल हक पिन्हाओ हम पैदास्तु जिंदो पाइंदो गोयास्तु, इस कलाम में अल्लाह ताला की सारी सिफात का इनेकास मौजूद है। ये बात वैसे भी समझ में आती है, कोई शख्स जरा गुफ्तगू करे, चंद जुमले जब वो अदा करेगा अपनी जबान से, तो मालूम हो जाएगा कि इसके फहम का, इसकी दानिश का, इसके मुताले का हुदूद अरबा क्या है और इसके जहन की सतह क्या, समझ में आ जाएगी बात।
इसलिए कि कलाम जो है वो मुतकल्लिम की पूरी शख्सियत की अक्कासी कर रहा हो। ताकबाजी राग पाया, जब जुमले किसी ने कहा पता चल गया कि ये किस सतह के आदमी है, इल्मी एतबार से, मालूमाती एतबार से, तहजीबी एतबार से, कल्चर्ड है या नहीं है, ये सारी बातें चंद जुमलों में वादे हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला की भी जुमला सिफात का अक्स इस कुरान में मौजूद है। उनमें से जिन चंद चीजों का जिक्र अल्लामा ने शेर में किया, वो जो सूरह हबीब की आयत है, हुवल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन, अल्लाह अज़ाहिर भी है अल बातिन भी है। इतना जाहिर के उससे ज्यादा जाहिर कोई शय नहीं और इतना बातिन के उससे ज्यादा छुपी हुई कोई शय नहीं। इसीलिए हुजूर से जो मनकूद है अल्फाज, परवरदिगार अंत जाहिर हो फले सा फौक का शय, अंत बातिन हो फले सा दूर का शय, यही कैफियत कुरान की है। मिसले हक पिन्हा वो हम पैदास्तू, पिन्हा भी है जाहिर भी, जैसे जाते बारी ताल और जैसे अल्लाह ताला की शान है जो आयतुल कुर्सी के शुरू में आई, अल हय्यु कय्यूम, मिसले हक पिन्हा वो हम पैदास्तू, जिंदा हो पाइंदा हो गोयास्तू। ये कुरान जो है अल्लाह ताला की सिफात का एक अक्स अपने अंदर रखता है। इससे अगर आगे चलिए कलाम के बारे में, अब कलाम इलाही जाहिर बात है कि सिफत है और सिफत कदीम है, अल्लाह की सिफात हादिस नहीं है, अल्लाह की जात भी कदीम हमेशा से और उसका उसकी सिफात भी कदीम हमेशा से। और ये जो कलाम इलाही है, जाहिर बात है कि ये जो हमारी जबान के हरूफ व अस्वात है, कलाम इलाही तो इनसे मुनज़्ज़ा है, मुबर्रा है, मावरा है, आला है, अरफा है। हमारी जबानों के हरूफ व अस्वात, अल्फाबेट्स जगह जगह तब्दील हो जाएंगे, अंग्रेजी के कुछ और हैं, उर्दू के कुछ और हैं, अरबी के कुछ और हैं, कलाम इलाही इन तमाम से आगा, अरफा, मुनज़्ज़ा और मुबर्रा है। ये कलाम इलाही जब भी नाजिल हुआ है, जाहिर बात है हजरत मूसा पर अगर किताब उतारी गई वो भी इल्म इलाही से आई, लेकिन वो इब्रानी जबान में आई। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील उतारी गई, हम यकीन से नहीं कह सकते, दो में से किसी एक जबान में उतारी गई होगी या इब्रानी होगी, इसलिए कि शाम के जिस इलाके में, फिलिस्तीन के जिस इलाके में उनकी पैदाइश हुई और जहां वो दावत और तबलीग के लिए घूमते रहे, उसके अवाम की जबान थी आरामी और खवास की जबान थी इब्रानी, तबलीग। तो या तो वो भी तौरात की तरह इब्रानी ही में नाजिल हुई थी या आरामी में होगी, लेकिन अब कोई नुस्खा ना हेब्रू का, कोई कदीम नुस्खा दुनिया में मौजूद है ना आरामी का। जो सबसे पुराना नुस्खा मिलता है इंजील का वो उसका तर्जुमा है, लैटिन जबान का तर्जुमा है या ग्रीक तर्जुमा है, असल कोई नहीं। बहरहाल जब वो कलाम इलाही मोहम्मद रसूलुल्लाह पर नाजिल हुआ, अब इसमें हुरूफ व अस्वात का वो जामा पहना कि जो अरबी जबान के हैं। यही वजह देखिए, मैंने जो आयत सूरह हामीम, ये जो सिलसिला सोर है उसमें से सूरह ज़ुखरुफ की आयत जो मैंने आपको सुनाई, हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना जालनाहु कुरआनन अरबियन लअल्लकुम ताक़िलून, हमने बना दिया है अपने इस कलाम को कुरान अरबी, इसको अरबी हुरूफ व अस्वात का जामा हमने पहना दिया है, इन्ना जालनाहु कुरआनन अरबियन लअल्लकुम ताक़िलून, कि चूंकि मुखातब अव्वल जो कौम थी उम्मीयीन, उनकी जबान अरबी थी, लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम उसको समझ सको। अब इससे आगे चलिए, असल कुरान, कुरान मजीद के तीन मकामात से मालूम होता है असल कुरान अल्लाह के पास है। यह कुरान जो हमारे पास है, मुसहफ है, मुसहफ उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु, ये उस कुरान की मुसद्दका नकल है। असल कुरान कहां है?
एक जगह फरमाया बल हुआ कुरआनुन मजीदुन फी लौहि महफूज, लौहि महफूज में असल कुरान वहां है। इसी तरीके से इसी सूरह ज़ुख़रुफ़ की अगली आयत क्या है, हमने इसे अरबी कुरान बनाकर उतारा लेकिन असल कुरान क्या है, वह इन्नहु फी उम्मिल किताब लदैना लअलीय्युल हकीम, हकीकत में तो यह उम्मुल किताब में है जो हमारे पास है और अली है बहुत बुलंद हकीम, बड़ी हिकमत वाला या मोहकम मजबूत, हकीम के दोनों मानी है। इस्तेहकाम भी इसी है काफ और मीम के मादे से बना है, किसी शय का पुख्ता हो जाना मजबूत हो जाना, और अकल की पुख्तगी वो हिकमत है वो दानाई है। इस एतबार से नोट कीजिए असल कुरान कहां है, लौह महफूज में, असल कुरान कहां है, उम्मुल किताब में। इसी को कहा गया है एक और मकाम पर, फी सुहुफिन मुकर्रमतिन मरफूअतिन मुतहरतिन बिएदी सफरतिन किरामिन बररा। ये कुरान असल कुरान तो बड़े सहीफों में, उन सहीफों में है, उन सफात में है, उन औरात में है जिसकी शान क्या है, मुकर्रमतुन, इनकी इंतहाई ताजीम की जाती है, मुतहरतिन पाक सहीफे, फी सुहुफिन मुकर्रमतिन मरफूअतिन बुलंदोबाला मुतहरतिन बेएदी सफरतिन किरामिन बररा, उन फरिश्तों के हाथ में जो बहुत बाइज्जत बहुत ऊंचे दर्जे के, उनके हाथों में है, वो लोग हैं कि जब इसकी इनकी तहवील में है ये कलाम पाक, फी सुहुफिन मुकर्रमतिन मरफूअतिन मुतहरतिन बेएदी सफरतिन किरामिन बररा। अब इसी को बयान किया है सूरह वाकया में, फला उक्सिमु बिमवाक़िअन नुजूम, तो नहीं मैं कसम खाता हूं सितारों के डूबने की जगह की, वइन्नहु लौ तअलमूना लक़समुन अज़ीम, वइन्नहु लक़समुन लौ तअलमूना अज़ीम, और अगर तुम जान सकते तो ये बहुत बड़ी कसम है जो हमने खाई है, बहुत बड़ी गवाही है जो हमने पेश की है। तदरीजन इसका इंकशाफ हो रहा है, या आज जो तस्वुर है ब्लैक होल्स का उससे कुछ कुछ अंदाजा होता है, ये सितारे कहां डूब जाते हैं, बड़े बड़े सितारे नसीम मनसिया हो जाते हैं, सितारे नहीं पूरी पूरी गैलेक्सीज उसमें गुम हो जाते हैं, वो मकबरे हैं बड़ी बड़ी गैलेक्सीज है। फला उसे मुबे मवाकूम, ये कुरान है बहुत बाइज्जत, फी किताब मकनून, और ये उस किताब में जो छुपी हुई है। ये लो लोन मकनून का लफ्ज आता है कुरान मजीद में, जैसे मोती होते हैं उन्हें छुपा कर रखा जाता है डिब्बियों में, मखमली डिब्बियों के अंदर मोतियों को, इसी तरीके से फी किताब मकनून लाल मस्तो हो मुतहरून, वो सहीफे भी बहुत मुतहरा थे और उनको छू नहीं सकते मगर वही जो इंतहाई पाक है, मलाइका मुकर्रबीन जिनके करीब से भी होकर मासियत या गुनाह का कोई तसव्वुर तक नहीं गुजर सकता, वो है जो उसको छूते हैं, उनके हाथों में है, उनकी तहवील में है। ये है वो चीजें कि जिससे अंदाजा हुआ कि असल कुरान कहां है। ये जो हमारे पास है अगर हकीकत, ये नकल मुताबिक असल है, मुसद्दका नकल है। इसमें मैं आपसे अर्ज कर दूं कि एक बहुत खूबसूरत बात हमें जो मिलती है तौरात में, जो इस्तिस्ना, जो सिफर इस्तिस्ना है डेट्रॉनमी, उसके 18वें बाब में 18वीं और 19वीं आयात जो है उसमें जिक्र मौजूद है। मैं इनके लिए इन्हीं के भाइयों में से तेरी मानिंद एक नबी बरपा करूंगा, अल्लाह ताला कलाम फरमा रहे हैं यहां हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से, आज भी मौजूद है ओल्ड टेस्टामेंट डेट्रोनोमी
या किताब इस्तिस्ना सिफर इस्तिस्ना उसका 18वां बाब उसकी 18वीं 19वीं आयात जब चाहे जाकर देखिए। मैं इनके लिए इनके भाइयों ही में से तेरी मानिंद एक रसूल उठाऊंगा, मैं इनके लिए इन्हीं के भाइयों में से तेरी मानिंद एक नबी बर्पा करूंगा और अपना कलाम उसके मुंह में डालूंगा और जो कुछ मैं उससे कहूंगा वही वो इनसे कहेगा। ये है जो पेशेन गोई है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और यहां वो फर्क वाज़े कर दिया गया, ऐ मूसा तुमसे तो या तो हमने कलाम किया है या तुमने जो किताब दी है वो लिखी हुई दी है, लेकिन जो नबी तेरी ही मानिंद में बर्पा करूंगा। अब इसमें भी गौर करने की बात है कि हजरत मूसा के मुशाबह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कोई नबी नहीं। साहिब किताब वो भी थे, साहिब किताब मोहम्मद भी है, साहिब उम्मत वो भी थे और साहिब उम्मत मोहम्मद रसूलुल्लाह। तेरी मानिंद साहिब शरीयत हजरत ईसा साहिब शरीयत नहीं थे, शरीयत मूसवी ही को नाफिज करने के लिए आए थे। उनकी हैसियत दीन मूसवी के मुजद्दिद की थी। वैसे नबी थे अल्लाह के फजल करम से, नबी थे इसमें कोई शक नहीं, रसूल थे, लेकिन यह कि उनके काम की नौबत क्या थी, इसलिए कि कोई नई शरीयत लेकर नहीं आए। अब भी इंजील में अल्फाज मौजूद हैं, डोंट थिंक आई हैव कम टू डिस्ट्रॉय लॉ, जो मोज़ाइक लॉ जिसे ये कहते हैं शरीयत मूसवी वो तुम पर नाफिज रहेगी, तुम उसकी पाबंदी करोगे, क्योंकि साहिब शरीयत रसूल या मूसा या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि सलातु वस्सलाम। तो मैं इनके भाइयों में से, अब भाई कौन होंगे, सारी बातें बनी इसराइल, उनके कजिन्स कौन है, बनी इस्माइल, बनी इसराइल तो जो भी नबी है वो उन्हीं में से है, इनके भाइयों में से, तो भाई तो होगा उनका कजिन होगा, अब वो कौन है, बनी इस्माइल। तो इनके भाइयों में से वो या तो गैर इसराइली जो इनके करीब करीब तराबतदार होंगे वो बनी इस्माइल है। तेरे मानिंद साहिब शरीयत नबी मैं बर्पा करूंगा, लेकिन उस पर जो मेरा कलाम उतरेगा वो किस शक्ल में उतरेगा, मैं अपना कलाम उसके मुंह में डालूंगा और फिर वो जो कुछ कहेगा वो वही कहेगा जो मैंने कहा है। अब इसके हवाले से एक बहुत अहम बात समझ लीजिए, कुरान मजीद के दो अहम मकामात की वजाहत इससे हो जाएगी। ये कलाम अल्लाह, कुरान मजीद में इसको कौल जिब्राइल भी कहा गया है, कलाम अल्लाह हजरत जिब्राइल के जरिए से जब अदा हुआ है तो कौल जिब्राइल है, और फिर जब वो मोहम्मद रसूलुल्लाह की जबानी अदा हुआ तो कौल रसूल है, कौल मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये कौल अल्लाह भी है, कौल जिब्राइल भी है और कौल मोहम्मद भी है, बरक वक्त। ये बात देखिए सूरह सूरत तकवीर مجنون، یہ یہاں پر حضرت جبرائیل کا ذکر ہو رہا ہے، وما ہوا بقول شیطان الرجیم، محمد تک اس قرآن کو لانے والا تو وہ بلند پائے کا فرشتہ ہے، یہ کوئی شیطان رجیم نہیں ہے، इसलिए कि मक्के वालों ने कह दिया था हो सकता है कोई बदरू आई हो मोहम्मद पर और उस बदरू ने कोई उल्टी सीधी बात सिखा दी हो। नहीं, इन्नहु लकौलु रसूलिन करीम, यहां रसूल करीम कौन है, हजरत जिब्राइल। इन्नहु लकौलु रसूलिन करीम ज़ी कुव्वतिन इंद ज़िल अर्श मकीन, बड़ी कुव्वत वाला और जिसका बड़ा ऊंचा मकाम और मर्तबा है अर्श वाले के करीब, से मकीन मुतान सम्मामीन, वो फरिश्तों के मुता है, फरिश्तों की इताअत करते हैं, फरिश्ते फरिश्तों के सरदार हैं और फिर साथ ही पूरे अमीन है जिब्रील अमीन, ये हम लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। और उसके बाद आगे जाके फरमाया वह मा हुआ बे कौल शैतान रजीम, ये किसी शैतान रजीम का कौल नहीं है। अब यहां इस सूरह तकवीर में कुरान को कौल जिब्रील करार दिया, लेकिन सूरत हाक्का में चलिए उसके आखिर में आता है इन्नहु लकौलु रसूलिन करीम वमा हुआ बिकौल शायर कलीलम मा तुमिनून वला बिकौल काहिन
قَلِيلٌ مَّا تَذَكَّرُونَ تَنزِيلٌ مِّن رَّبِّ الْعَالَمِينَ. یہاں آپ رسول کریم سے مراد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کسی شاعر کا قول نہیں ہے, کسی کاہن کا قول نہیں ہے, یعنی جس کے زبانی یہ قرآن لوگوں کے سامنے آ رہا ہے. جبرائیل کا قول ہو کر تو محمد پر نازل ہوا صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن اب لوگوں کے سامنے وہ قول محمد بن کر آ رہا ہے. انہ لقول رسول کریم وما ہوا بقول شاعر قلیلا ما تؤمنون ولا بقول کاہن قلیلا ما تذکرون تنزیل من رب العالمین. تو قرآن مجید کلام اللہ ہے, پھر وہ قول جبرائیل بنا جب جبرائیل نے آ کر محمد کو سنایا, اور پھر وہ قول محمد بنا جب محمد کی زبان مبارک سے لوگوں نے اسے سنا, اہل عرب نے سنا, اور پھر وہ بات پھیلتی چلی گئی. اب آخری بحث اس موضوع پر جو ہے وہ یہ ہے, کلام الہی کی تین صورتیں ہیں جو قرآن مجید میں سورہ شورا کی آیت نمبر 51 میں بیان ہوئی. وما کان لبشر ان یکلمہ اللہ, کسی بشر کسی انسان کی یہ حیثیت نہیں ہے, مقام نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. یہ نہیں کہا کہ اللہ کے لیے ممکن نہیں ہے, نہیں نہیں اللہ کے لیے تو ہر شے ممکن ہے, لیکن کسی بشر کا یہ مقام نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. مخلوق ہے, بشر ہے. ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا اب تین شکلیں ہیں, الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء انہ علی حکیم. تین صورتیں ہیں کلام الہی کی, یا تو براہ راست اللہ وحی کرتا ہے بغیر کسی فرشتے کی درمیان میں ذریعہ بنائے ہوئے, اسی کا نام الہام ہے, اسی کا نام تحدیث ہے. یہ غیر نبی کے ساتھ بھی ہوتا ہے. حضور نے فرمایا ہر نبی کی امت میں محدث ہوتے تھے جن سے اللہ کلام کرتا تھا, اور میری امت کا محدث عمر رضی اللہ تعالی. محدث محدث نہیں, محدث کے معنی ہے علم حدیث کا ماہر. امام بخاری محدث ہے, امام مسلم محدث ہے. محدث تحدیث سے مفعول بنا جس سے بات کی جاتی ہے. محدث اللہ بات کرتا ہے, اللہ دل میں ڈال دیتا ہے, القاء ہو جاتا ہے, الہام ہو جاتا ہے, کوئی فرشتہ درمیان میں نہیں براہ راست. دوسری شکل کلام کی کیا ہے؟ او من وراء حجاب. یہ ہمارے علم کی حد تک صرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شان ہے, استثنائی شان. وَقَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَقْلِيمًا, اور موسیٰ کے ساتھ تو اللہ نے کلام فرمایا جیسے کہ کلام کیا جاتا ہے. فرق کیا تھا؟ من ورائے حجاب, پردہ تھا, دیکھ نہیں سکتے تھے. تبھی تو ان کی وہ آتش شوق بھڑکی تھی. کیا قیامت ہے کہ چلمن سے لگے بیٹھے ہوئے, صاف چھٹتے بھی نہیں, سامنے آتے بھی نہیں, کلام بھی فرما رہے ہیں لیکن یہ کہ بات مجھے دیدار عطا کرنے کے لیے تیار نہیں. رب ارنی انظر الیک. لیکن یہ جو کلام ہے ہمارے علم کی حد تک براہ راست اس دنیا میں حضور سے ہوا ہے معراج کی شب, لیکن وہ ساتویں آسمان پر ہوا. اس دنیا میں ہمارے علم کی حد تک یہ کلام براہ راست من وراء حجاب صرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی استثنائی شان ہے. اور تیسرا ہے اور یرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء, یا تیسری صورت یہ کہ اللہ کسی پیغامبر کو بھیجتا ہے جو وحی کرتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. یہ تیسری شکل ہے وحی کی. قرآن مجید اس تیسری شکل میں نازل ہوا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور کو جو الہام ہو جاتے تھے, جو حضور کو القاء ہو جاتا تھا, جو آپ کے دل میں براہ راست اللہ کی طرف سے وحی آتی تھی, وہ قرآن میں شامل نہیں ہے. اگرچہ حضور کے خواب بھی سچے تھے, وہ بھی اللہ کی طرف سے ہوتے تھے, شیطان کی آمیزش نہیں ہو سکتی تھی, لیکن یہ بھی قرآن میں شامل نہیں ہے. قرآن میں شامل ہے تیسری قسم کی وحی, اور یرسل رسولا, پھر ہم بھیجتے ہیں ایک پیغمبر کو فرشتوں میں سے,
अल्लाह यस्तफी मिनल मलाइकति रुसुलन व मिनन नास, अल्लाह चुन लेता है फरिश्तों में से भी अपना पैगंबर और इंसानों में से भी। तो फरिश्ते के जरिए से एक फरिश्ता जो अल्लाह से लेता है और इंसान रसूल इंसान तक पहुंचा देता है। अब वो रसूल इंसान रसूल बशर जो है वो अपने हम नौ हम जिन लोगों को पहुंचा दो। तो अल्लाह यस्तफी मिनल मलाइकति रुसुलन व मिनन नास, यहां वही बात फरमाई, और युरसिला रसूलन फयूहिया बिइज़्निही मा यशा, फिर वो वही करता है अल्लाह के हुक्म से जो अल्लाह चाहता है। ये कलाम इलाही की ये तीसरी शक्ल है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुआ, और वो है कुरान हकीम। अब एक और बहस जो इल्मी है वो ये है कि हुजूर पर जो इसका नुज़ूल हुआ उसकी कैफियत क्या थी। दो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, इंजाल भी और तंजील भी, इन दोनों में फर्क क्या है इसको नोट कर लेना चाहिए। लुगवी एतबार से जान लेना चाहिए, नज़ला यंज़ुलु किसी का खुद उतरना, नाजिल होना उतरना। अंज़ला यंज़ुलु दफातन उतार देना, किसी और ने किसी शय को दफातन नीचे उतार दिया। यही मफहूम नजला के साथ बे लग जाए तो आ जाता है बा के साथ, नजला बेही ये उतारने के मफहूम में आएगा। लफ्ज तर्जुमा ये भी कर सकते हैं, वो उतरा उस शय के साथ, नजला बेही रूहुल अमीन, इसको लेकर नाजिल हुआ खुद रूहुल अमीन फरिश्ता। अला कल्बे का ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके कल्बे मुबारक पर। तो नजला बे और इंजार उसके मानी एक ही है, लेकिन अगला लफ्ज है तंजील, नज़ला युनज़्ज़िलु तंज़ीलन, उसके मानी है रफ्ता रफ्ता तदरीजन नजमन नजमन थोड़ा थोड़ा करके वक्फे वक्फे से उतारना। जैसे अरबी में ऐलान कहेंगे किसी को कुछ बता देना, बाखबर कर देना, मुतला कर देना, भाई मुतला कर दिया मैंने, अब तुम जानो तुम्हारा काम, ये ऐलान कहलाएगा। तालीम किसे कहते हैं, सिखाना दर्जा बदरजा, देखना इसकी इस्तेदाद क्या है, आज ये क्या बात समझ सकता है, मैं उतने ही दर्जे तक समझाऊं, अब कल मैं उसे मजीद समझाऊंगा, परसों मजीद समझाऊंगा, ये दर्जा बदरजा किसी शय को समझाना ये तालीम। तो अंजला युनज़िलु इंज़ालन ये है उतार देना दफ़तन, और नज़ला युनज़िलु तंज़ीलन ये है तदरीजन उतारना। अब कुरान मजीद के लिए ये दोनों अल्फाज मुस्तमल हैं, लैलतुल क़द्र और लैलतुल मुबारका, अब ये दो भी नोट कर लीजिए कुरान मजीद में, क्योंकि अहम मजामीन कम से कम दो जगह पर जरूर आते हैं। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतुल क़द्र, यहां अंज़लना है नज़लना नहीं है, अंज़लना है, हमने उतारा इसको लैलतुल क़द्र। और बाकी सूरत तो आपको याद होगी, वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र खैरु मिन अल्फ शहर, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربي من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر। लेकिन ये अहम मज़मून कुरान मजीद में दूसरी जगह भी है, सूरह दुखान के शुरू में फरमाया हामीम والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل امر حكيم امرا من عندنا انا كنا مرسلين رحمه من ربك انه هو السميع العليم। ये लैलत मुबारक है, एक ही है लैलत القدر और लैलत मुबारक, इन दोनों के लिए वही अंजलना का लफ्ज आया। लेकिन ये कि साबिका किताबों के एतबार से कुरान मजीद का फर्क वाज़े किया गया है, मसलन सूरह निसा की आयत नंबर 136 बहुत नुमाया है, बहुत नुमाया। वहां फरमाया गया या अय्युहल लज़ीना आमनू आमनू बिल्लाहि व रसूलिही वल किताबिल लज़ी नज़ला अला रसूलिही वल किताबिल लज़ी अन्ज़ला मिन क़ब्ल, ऐ ईमान के दावेदारों हकीकतन ईमान लाओ, ऐसे ईमान लाओ जैसे ईमान लाने का हक है अल्लाह पर भी और उसके रसूल पर भी और उस किताब पर भी जो अल्लाह ने अपने रसूल पर नाजिल फरमाई और उस किताब पर भी जो अल्लाह ने पहले नाजिल फरमाई। लेकिन नाजिल के लिए यहां आया हुजूर के लिए वल किताबिल लज़ी नज़ला अला रसूलिही तंजील की शक्ल में,
और तौरात के लिए वल किताब अल्लज़ी अनज़ला मिन क़ब्ल, वो तो दफ़अतन वाहिदन लिखी हुई तख्तियों की शक्ल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दे दी गई थी। तो या अय्युहल लज़ीन आमनू आमनू बिल्लाहि व रसूलिही वल किताब अल्लज़ी नज़ल अला रसूलिही वल किताब अल्लज़ी अनज़ला मिन क़ब्ल। ये जो तंजील हुई है हुजूर पर, यानी लैलतुल कद्र में जो रमजान मुबारक में है, पूरा कुरान लौहे महफूज से, किताब मकनून से, उम्मी किताब से नकल करके उतार दिया गया समाए दुनिया तक। पहला आसमान जिसे हम कहते हैं समाए दुनिया, वो आसमान जो करीब करीब है दुनिया की, वहां से अब ये दर्जा बदर्जा थोड़ा थोड़ा चंद आयतें चंद सूरतें फिर आयतें फिर सूरतें ये नाज़िल हुआ मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। गोया कि पहला मरहला इंज़ाल का है, पूरा कुरान लौहे महफूज या किताब मकनून या उम्मी किताब से नकल करके उतार दिया गया समाए दुनिया तक। यह है अनज़ला यंज़िलु इंज़ालन, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल मुबारक। लेकिन मुहम्मद रसूलुल्लाह पर यह नाजिल हुआ अब थोड़ा थोड़ा नजमन नजमन दर्जा बदर्जा तदरीजन। यह है तंजील। इस तंजील की हिकमत कुरान मजीद में बयान हुई है और इस एतबार से कि अहले अरब ने अहले मक्का ने एतराज किया था कि यह पूरा कुरान क्यों नहीं मोहम्मद एक ही मरतबा पेश कर देते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसमें जो चीज मुजमर थी वो ये थी कि चूंकि ये हकीकत में अल्लाह का कलाम नहीं है, ये मोहम्मद का अपना कलाम है, तो कोई शायर दुनिया में ऐसा नहीं है जो एकदम अपना पूरा दीवान दे दे। वो तो सारी उम्र में थोड़ा थोड़ा आज गजल कही कल कसीदा कहा परसों कुछ और कहा फिर वो जमा होता है तो वो दीवान बनता है। इसी तरीके से तो ये कर रहे हैं, अगर ये अल्लाह का कलाम होता तो बैक वक्त आ जाता। ये तो जरा मेहनत करते हैं कुछ उसके अंदर, उसको अपनी मेहनत से कोशिश करके कुछ मौजू करते हैं कलमात अल्फाज और इस तरीके से रफ्तार रफ्तार लेकर आ रहे हैं। इसलिए उनका इतराज नकल हुआ ये وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة। उन्होंने क्यों नहीं उतरा ये कुरान पूरा का पूरा एक ही बार, ये एतराज था। इस एतराज के लिए जवाब दिए गए हैं वो नोट कीजिए कि लोगों के हक में ये मुफीद है, ये पूरे कुरान का तहम्मुल एक वक्त में कर नहीं सकते। तो पूरा कुरान तो एक ही मर्तबा अगर पहाड़ पर भी उतार दिया जाता तो वो फट जाता दब जाता। वह कुरान फरक ना हो लेकरा तंजीला सूरह बनी इसराइल आयत 106। ये वो कुरान है जिसने हमने जिसको टुकड़े टुकड़े करके फर्क ना हो, फर्क तोड़ देना थोड़ा थोड़ा करके हमने कर दिया, ले तकराहू अलन्नास अला मुक्सिन ताकि आप उसे पढ़कर सुनाए लोगों को वक्फे वक्फे से ताकि वो सहार सकें संभाल सकें बर्दाश्त कर सकें। वह नज़लनाहु तंज़ीला इसी वजह से हमने इसे नाजिल किया है बतर्ज़े तंज़ील, बतर्ज़े इंज़ाल नहीं बतर्ज़े तंज़ील। वह कुरआनन फ़र्क़ ना हो ले तकराहू अलन्नास अला मुक्सिन व नज़लनाहु तंज़ीला। एक हिकमत तो हो गई आवाम के लिए, एक हिकमत खुद रसूल के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कज़ालिका लनुसब्बित बिही फुआदका वरत्तलनाहु तर्तीला। अगला नोट कीजिए, कल्बे मोहम्मदी के लिए भी इस पूरे कलाम का एकदम सहार आसान काम नहीं था। ये इसलिए ये उसी सूरह अल फुरकान की जो आयत का मैंने एक हिस्सा आपको सुना दिया था उसी के अंदर उसका जवाब आया है उसी आयत में। आयत नंबर 32 है ये सूरह फुरकान की। وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة। ये इतराज है, जवाब क्या है? كذلك لنثبت به فؤادك। हमने ये इसलिए किया है नबी के इसके जरिए से आपके दिल को ठहराओ और जमाओ आता था। ये एकदम इसका उतर जाना इन्ना सनुल्की अलैक قولا ثقيلا, बड़ा भारी बोझ है नाकाबिले बर्दाश्त है, ताकि रफ्ता रफ्ता आपका दिल उसके अंदर तकवीत बढ़ती चली जाए, उसके अंदर और उसका तहमुल जो है उसकी सलाहियत बढ़ती चली जाए। कज़ालिका लनुसब्बित बिही फुआदका वरत्तलनाहु तर्तीला, इसीलिए हमने थोड़ा थोड़ा करके नाजिल किया।
وَلَا يَعْقُونَكَ بِمَسَرِ اللَّهِ جَيْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا. ساتھ ہی فرمایا کہ یہ لوگ جو بھی اعتراض کریں گے ہم اس کا جواب بھی اور بہترین تعویل بھی آپ کو دے دیں گے. اب اگلی بحث یہ ہے یہ قرآن کب اور کہاں نازل ہوا. یہ عام معلوماتی شے ہے, اس میں کوئی پیچیدگی نہیں ہے, لیکن اس کی اہمیت ہے, بہت ضروری ہے. وہ میں انشاءاللہ اگلی بحث میں جبکہ قرآن کے سمجھنے کے جو اصول ہیں ان کو بیان کروں گا تو وضاحت سے بات آئے گی. یہ کہ یہ عام معلومات ہی ایک ہمارے ذہن میں خاکہ رہنا چاہیے, زمان و مکان کا کیا رشتہ ہے قرآن کے ساتھ. قرآن نازل کب ہوا؟ ہمارا چونکہ عام طور پر جو معمول ہے, ہم تو جو کرسچن ایرا ہے اس کے حوالے سے ہمارے ذہن کے اندر سارا حساب کتاب ہے, تو سن 610 عیسوی سے لے کر 632 عیسوی تک شمسی حساب سے 22 سالوں میں قرآن نازل ہوا. 571 حضور کی ولادت کا سال ہے, 571 عیسوی. 610 میں آپ 39 سال کے ہوئے, لیکن قبری حساب سے 40 کے ہو چکے. 610 میں قرآن کی تنزیل شروع ہوئی اور 632 میں آپ کا انتقال ہوا. 22 برس زمانی اعتبار سے نقشہ ذہن میں رکھیے. اور اسے ہم اگر دوسرے حساب سے کہیں گے تو عام الفیل, وہ جو ابرہہ آیا تھا بیت اللہ کو ڈھانے کے لیے, وہ سال عربوں میں بہت مشہور ہو گیا تھا اور وہی سال حضور کی ولادت کا ہے. تو عام الفیل ہی میں حضور کی ولادت ہوئی, لہذا 40 عام الفیل میں قرآن مجید کا نزول شروع ہوا, اور 11 ہجری تک یہ 23 برس بنتے ہیں قمری حساب سے. ایک رائے یہ بھی ہے کہ قرآن کا نزول 20 برس میں ہوا ہے, اور اس میں وضاحت یہ ہے کہ پہلے 3 سال اللہ تعالی نے ایک فرشتے کو حضرت اسرافیل علیہ السلام کو مامور کیا تھا حضور کی تعلیم. دنیاوی اعتبار سے حضور نے کوئی تعلیم حاصل نہیں کی, آپ امی تھے, آپ نے دنیاوی اعتبار سے کسی کتاب میں زانو تلمس طے نہیں کیا, کہیں کوئی تعلیم حاصل نہیں کی, کہیں کوئی تحصیل علم نہیں کی. لیکن اللہ تعالیٰ نے علمہ شدید القوا, اللہ تعالیٰ نے جو کچھ انہیں سکھایا ہے, جو علم انہیں عطا کیا ہے, تو ایک روایت یہ کہ 3 برس تک, اور اس کے بعد پھر قرآن نازل ہونا شروع ہوا, تو 20 برس تک قرآن نازل ہوا. لیکن وہ لوگ بھی مانتے ہیں کہ سورہ علق کی آیتیں نازل ہو چکی تھی, پھر 3 برس کا وقفہ ہے. سورہ علق کی آیتیں کیا ہیں؟ جو پہلی وحی ہے, اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم يعلم. وہ یا کہ بسم اللہ ہو رہی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی. اور جن گھرانوں میں یہ رواج ابھی تک چل رہا ہو, بسم اللہ بچوں کی کراتے ہیں, ایک تقریب کی شکل میں منعقد کرتے ہیں, ہمارے ہاں یہ رواج تھا, اب ہم چھوڑ چکے ہیں, کہ جو تقریب بھی حضور کی اور صحابہ کی زندگیوں سے ثابت نہ ہو, ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ان تقریبات کا سلسلہ منقطع کریں. ما انا علیہ واصحابی, ہماری تقریبات جو ہیں وہ بس وہیں تک محدود رہنی چاہیے. بہرحال وہ جو ایک چلتی ہے روایت, 4 سال 4 مہینے 4 دن کا بچہ یا بچی ہے تو بسم اللہ یہی آیتیں پڑھی جاتی ہیں. پڑھ تو نہیں سکتا, انگلی رکھ کر پڑھانے والا کوئی عالم دین بیٹھ جاتا ہے سامنے, وہ نہا دھو کر بچہ یا بچی بیٹھی ہوئی ہے اور اس کو اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم يعلم. اب اس میں تو سارا پڑھنے پر زور ہے, حصول علم پر زور ہے, کسی تبلیغ کا حکم ہی نہیں, ابھی رسالت کا کوئی تذکرہ کچھ بھی نہیں, اس میں تو قیامت کا بھی کوئی ذکر نہیں. اب اس کے بعد روایت یہ کہ 3 برس تک پھر حضرت اسرافیل دن رات حضور کے ساتھ رہے ہیں اور آپ کی تعلیم ہوئی ہے, اور پھر 3 برس کے بعد پھر وحی کا سلسلہ شروع ہوا, واللہ عالم. لیکن یہ کہ جب سورہ اقرا نازل ہو چکی ہے اس کی 5 آیتیں, تو وہ 3 برس بھی اس کا وقفہ شمار ہوں گے, زمانہ نزول پھر وہی 23 برس رہے گا. اسی کے ساتھ میں نے عرض کیا تھا کہ دوسری بات یہ کہاں نازل ہوا قرآن. ایک لفظ میں تو یہ سمجھ لیجئے یہ حجاز میں نازل ہوا.
हिजाज जजीरा नुमाए अरब का एक खास हिस्सा है, पहाड़ी सिलसिला, यू समझ लीजिए, इसको ज़हन में रखिए। जजीरा नुमाए अरब जो है वो शिमाल से जुनूब की तरफ चौड़ा होता जाता है, शिमाल में शाम और इराक की तरफ जाता है तो वो तंग है, फिर नीचे चौड़ा हो रहा है। इसका जो मगरबी साहिल है जिस पर जद्दा की बंदरगाह भी है, यम्बो की भी है, इसके कहीं वो एक मैदान शुरू होता है साहिल से, कहीं वो बहुत मुख्तसर है, कहीं खासा चौड़ा है, इसको कहते हैं तेहामा। फिर एक पहाड़ी सिलसिला है, इसको कहते हैं हिजाज। ये पहाड़ी सिलसिला जो है इसके बाद जो है वो नजद कहलाता है, वो सतह मुर्तफा है, प्लेचो। तो ये तीन हिस्से हैं जजीरा नुमा अरब के जुग्राफियाई एतबार से, और हिजाज कहते भी है पर्दे को, हाजिजन, पर्दा जो दो चीजों के दरमियान हाइल हो जाए। तो यूं समझिए कि ये फ्लैट है नजद का, और ये फ्लैट है मैदान, ये है तेहामा का, और दरमियान में ये पहाड़ी सिलसिला खड़ा हुआ है। तो ये गोया कि इन दोनों को जुदा कर रहा है, ये हिजाज है। इस हिजाज ही का शहर मक्का है, इस हिजाज ही का शहर मदीना है, इस हिजाज ही का शहर ताइफ है, इस हिजाज ही की आखिरी टिप समझ लीजिए तबूक है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी आगाज वही के बाद से लेकर वो इसी इलाके के अंदर, पहले आप मक्के में थे, कुरान मजीद की जो सूरतें उस दौर में नाजिल हुई, आयतें नाजिल, वो मक्कियात कहलाती, फिर आपने हिजरत की, और हिजरत करके जब आप जा रहे थे उस दौरान में भी कुछ कुरान नाजिल हुआ अस्नाए हिजरत में, फिर आप मदीने तशरीफ फरमा हुए, अब वो हम कहते हैं मदनी कुरान, लेकिन मदनी कुरान सारा मदीने में नाजिल नहीं हुआ। आप कभी जा रहे किसी मुहिम पर, किसी जंग के लिए, कस्बे बद्र के लिए आ गए हैं, तो वहां जो आयातें नाजिल हो रही हैं वो मदीने में तो नहीं हो रही। ब्रॉड तकसीम तो यही है, मक्की मदनी, हिजरत से कबल जो कुछ नाजिल हुआ वो मक्की, हिजरत के बाद जो कुछ नाजिल हुआ वो मदनी। लेकिन सिर्फ मदनी कहना सही नहीं है, अस्नाए सफर तबूक, इतना तवील सफर है आपका, इसके दौरान आते जाते कुरान नाजिल होता रहा। लेकिन ये बात नोट कर लीजिए कि पूरा कुरान हिजाज ही में नाजिल हुआ है, ये तमाम शहर, ये तमाम इलाका हिजाज कहलाता है। एक और बहस जो हम इसी अपनी पहली नशस्त में मुकम्मल इंशाअल्लाह कर लेंगे वो है महफूजियत कुरान की बहस। मैंने अर्ज किया था कि तीन चीजों पर हमारा अकीदा मुस्तमिल है, ये अल्लाह का कलाम है नंबर एक, नाजिल हुआ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसीलिए हमने कलाम से मुताल्लिक कुछ मबाहिस इल्मी गहराई में उतर कर वो समझे, हुजूर पर इसके नुज़ूल, इंजाल और तंजील के मुख्तलिफ मराहिल को समझा। अब इसकी महफूजियत, महफूजियत के एतबार से वाकया ये है कि वाहिद किताब है पूरी दुनिया में, वाहिद किताब जिसके बारे में दुश्मन भी तस्लीम करते हैं, चाहे वो उसे अल्लाह का कलाम ना माने, लेकिन ये मानते हैं कि बैन ही वो शय जो मोहम्मद ने अपनी उम्मत को दी थी आज भी उम्मत के पास सही मौजूद है। जाहिर बात है अगर तो उसे अल्लाह का कलाम माने, वही माने, तब तो मुसलमान ही हो गए। वो तो यही कहते हैं कि बहरहाल मोहम्मद ने चाहे खुद लिखा, तस्नीफ किया, जो भी कुछ किया उसको छोड़ दीजिए, लेकिन जो शय मोहम्मद ने अपनी उम्मत को दी थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बैन ही वो शय मौजूद है। तो ये महफूजियत कुरान की जो है, जबकि कोई और दुनिया की किताब इसकी मुद्दई ही नहीं, तौरात वालों का सिरे से यह दावा ही नहीं है, वो तौरात तो गुम हो गई थी नबूकदनज़र के हमले के वक्त, उसके बाद से दुनिया में तौरात का वजूद नहीं है, और फिर 100 बरस के बाद अपनी याददाश्तों से मुरत्तब की है ये तौरात जो आज हमारे सामने है। इंजील का जैसा कि मैं अर्ज कर चुका हूं, कोई नुस्खा जो है ना इब्रानी का मौजूद है ना आरामी जबान का, दुनिया की कोई किताब नहीं जो दावा कर सकती ये कुरान जो शुरू होता है ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह, ये दावा दुनिया की किसी और किताब ने खुद किया भी नहीं। इसकी भी जिस कदर पुरसिकोह अल्फाज में अल्लामा इकबाल ने इसकी तर्जुमानी की है, उन्हीं का हिस्सा है, हर्फ़े उरा रैब नए, तब्दील नए, आयाश शर्मिंदे तावील नए। इस कुरान के किसी हर्फ में कोई तहरीफ हो जाना नहीं, नहीं इम्कान ही नहीं, कतई तौर पर किसी लफ्ज का बदल दिया जाना नहीं, नहीं हर्फ उरा रैब नए, तब्दील नए,
इसमें किसी का शक शक पर मबनी होना नहीं। आयश शर्मिन नए तावीर नए, इसकी आयत कोई भी ऐसी नहीं जिसे तोड़ा मरोड़ा जा सके, ये अपनी हिफाजत खुद करती है। ना याती हिल बातिल मिन बैन यदैहि वला मिन खल्फिहि हाबीब सैदा की आयत नंबर 42, इस पर बातिल हमला आवर हो ही नहीं सकता। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा वइन्ना लहु लहाफ़िज़ून, हम ही ने यह ज़िक्र नाज़िल किया है और हम ही उसकी हिफाजत करने वाले। जहां तक पहले टुकड़े का ताल्लुक है इस आयत मुबारक का, उसमें तो तौरात भी आएगी। तौरात किसने नाजिल की? अल्लाह ने नाजिल की। इंजील किसने नाजिल की? अल्लाह ने नाजिल की। इन्ना अंजलना तौरात फीहा हुदन व नूर, ये सूरह माईदा में अल्फाज है इंजील के बारे में भी, हमने इंजील अता की ईसा को फीहे हुदन व नूर। लेकिन ये कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र, इसको इस कदर ताकीद के साथ कहकर व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, और हम ही उसके मुहाफ़िज़ हैं। लेकिन इस मौजू पर अहम तरीन मकाम जो है कुरान मजीद का, वो सूरह क़यामा की ये आयात है, ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितअज़ा बिही। जब कुरान नाजिल होता था, हुजूर जल्दी जल्दी जबान को हरकत देते थे, याद कर ले मबादा कहीं भूल जाओ, मबादा कोई लफ्ज़ जो है तब्दील हो जाए। ये मुशक्कत जो आप झेल रहे थे, इससे अल्लाह ने रोक दिया अज़राह शफ़क़त और मोहब्बत। ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितअज़ा बिही, इन्ना अलैना जमाहू व कुरान, हमारे जिम्मे है इसको जमा कर देना, आपके सीने में जमा कर देंगे इसको। और सिर्फ जमा करना नहीं, कुरान तरतीब, कुरान होता है पढ़ा जाता तरतीब से, यानी तरतीब नुज़ूली। ये बाद में हमारी अलग बहस भी आएगी कि तरतीब नुज़ूली और है, तरतीब मुसफ़ और है, ये तरतीब भी हम करवा देंगे, ये भी हमारे जिम्मे है। इन्ना अलैना जमाहू व कुरआना फ़इज़ा क़रअनाहु फ़त्तबिअ क़ुरआना, तो जब हम